अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम आपसे बात करने वाले हैं मालदीव। मालदीव एक मुस्लिम कंट्री है और इसका कैपिटल है माले। तो ये हम जिस जगह मौजूद हैं ये इनका पार्लियामेंट हाउस है। बहुत ही प्यारी कंट्री और तकरीबन 1192 रिजॉर्ट पर मुश्तमिल है, जहाँ पर छोटे छोटे डिज़ाइन हैं जिसमें से कुछ आबाद और कुछ वीरान हैं। माले सिटी में एक बहुत ही मशहूर मस्जिद भी है जिसका नाम है फैसल किंग सुलेमान मस्जिद, जिसकी हम थोड़ी सी डिटेल आपको आगे बताएंगे। तो अभी हम आपको बताते हैं कि अगर आप विज़िट करना चाहते हैं तो ये बेहतरीन जो कंट्री है, यहाँ पर आप अगर अबू धाबी से विज़िट करेंगे यूएई से यानी, तो आपको तकरीबन 5.5 घंटे दरकार होंगे माले सिटी में पहुँचने के लिए। और इसके अगर वीज़े की बात की जाए तो वीज़ा ऑन अराइवल है पाकिस्तानी पासपोर्ट पे या किसी भी नेशनली के लिए वीज़ा ऑन अराइवल है। और अगर टिकट की बात की जाए तो बाकी टिकट तो थोड़े एक्सपेंसिव होते हैं, लेकिन अगर आप विज़ एयर का इंतखाब करेंगे तो वो आपको बहुत ही मुनासिब में तकरीबन 400 से 500 दिरहम में इसका टिकट मिल जाएगा। तो ये इनकी जो सकाफ़त के लिहाज से जो चीज़ें हैं वो बनाते हैं, तो ये उस चीज़ की मैं आपको डिटेल दिखा रहा हूँ। ये ख़ुद तैयार करते हैं जो इनकी कंट्री की ये मशहूर चीज़ें हैं। तो ये इनके कुछ रिजॉर्ट हैं जहाँ पर हमने विज़िट किया और अभी हम आपको बताते हैं जिस मस्जिद के बारे में आपसे बात कर रहे थे, किंग सुलेमान मस्जिद। जी, तो ये जो मस्जिद है किंग सुलेमान मस्जिद है जो कि माले मेन सिटी में है और माशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा इसकी स्पेस है। एक वक्त में बहुत से नमाजी एक साथ नमाज अदा कर सकते हैं, जो इसके अंदरूनी मनाजिर हैं। इस मस्जिद को 2017 में तामीर इसकी स्टार्ट की गई थी, जो कि सऊदीया के शहज़ादे किंग सलमान थे, उन्होंने इसको तामीर करवाया और जबकि 2022 में इसको मुकम्मल किया गया। और माशाल्लाह एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही बड़ी मस्जिद है मेन सिटी माला की। एयरपोर्ट भी सतह समुंदर में वाक़ है और वहां पहुंचने के बाद आपने कश्ती के ज़रिए माला सिटी में जाना है, जो कि आपसे तकरीबन 5 रुपया चार्ज करेंगे, जो कि तकरीबन 1 दिरहम के करीब बनेगा। और अगर रिहाइश की बात की जाए तो आपको 60 से 70 दिरहम पर डे के हिसाब से आपको रूम मिल जाता है। मौसम नॉर्मल ही रहता है और बारिश का किसी भी वक्त हो जाना ये मामूल की बात है। तो ये इसकी मुकम्मल डिटेल थी जो मैं आप तक शेयर की, एक छोटा सा मिनी व्लॉग। उम्मीद है ये आपको डिटेल बहुत ही पसंद आई होगी। बहुत शुक्रिया।